पंजाब इस वक्त सैलाबी सूरत हाल से दो चार है। लाखों लोग दरबदर हो चुके हैं। वसी रकबा ज़ेर आब आ चुका है। इस नागहानी आफत का मुकाबला करने के लिए जहां एक तरफ अवाम अपनी पूरी कोशिश कर रही है, वहीं वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज शरीफ का जिक्र ना किया जाए तो ज़्यादती होगी। हमने देखा है कि जिस दिन से सैलाबी सूरत हाल पैदा हुई है, मरीम नवाज शरीफ साहिबा हमें मैदान में नज़र आई हैं। ये पंजाब की खुशकिस्मती है कि इसे अच्छे लीडर मिले हैं। अच्छे लीडर मियां मोहम्मद नवाज शरीफ बतौर वज़ीर आला पंजाब, उनका टेन्योर पाकिस्तान की तारीख का बेहतरीन दौर करार दिया जाता है। फिर उसके बाद वज़ीर आज़म मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ जब वज़ीर आला पंजाब थे तो उन्होंने पंजाब को संवारने के लिए, पंजाब की खिदमत के लिए, पंजाब की तरक्की के लिए जो काम किए वो आज भी हमें नज़र आते हैं, और उनके दौर के किए हुए तरक्याती काम आज भी बतौर मिसाल पेश किए जाते हैं। अब आती हैं मरीम नवाज शरीफ साहिबा। मरीम नवाज शरीफ पर तनकीद बहुत ज़्यादा होती है। मेरा ख्याल है कि एक औरत होने की वजह से उनके मुखालफिन समझते हैं कि शायद वो इस तनकीद से डर जाएंगी, घबरा जाएंगी और काम करना छोड़ देंगी। लेकिन एक दो वाक़यात ऐसे हैं जो मैंने खुद देखे, जो इस बात का मज़हर है कि मरीम नवाज डरने वाली नहीं है और ना ही मैदान छोड़कर भागने वाली है। मुझे याद है 2018 लंदन में मरीम नवाज शरीफ साहिबा की वालदा बेगम कुलसूम हॉस्पिटल में बीमार थी। वो यहाँ पर मौजूद थी कि उनको उनकी गैर मौजूदगी में उनके वालिद के साथ सज़ा सुना दी गई पाकिस्तान में, और उनके दुश्मन ये तवक्को कर रहे थे कि शायद वो डर जाएंगी और पाकिस्तान नहीं आएंगी। नवाज शरीफ ने वतन वापस आने का फ़ैसला किया तो उन्होंने मरीम नवाज शरीफ साहिबा को कहा कि आप पाकिस्तान ना जाएं और यहाँ रह के वालदा की खिदमत करें, और पाकिस्तान में आपको जेल जाना पड़ेगा। उस वक़्त उनके ये तारीख़ी अल्फाज थे कि मैं आपको अकेला नहीं छोड़ सकती, मैं डर नहीं सकती, मैं अगर ना गई तो लोग कहेंगे कि ये डर के लंदन में बैठ गई है। तो उन्होंने उस मौका पर भी, जब एक जेल नज़र आ रही थी, साफ कैद नज़र आ रही थी, पर ना सिर्फ पाकिस्तान आई, अपने वालिद के आगे आगे आई और बहादुरी से कैद का सामना किया। अब उनकी इसी सियासी जद्दोजहद ने उनको वज़ारत आला के मनसब पर फाइज किया। कहा यह जाता था कि जी मरीम नवाज शरीफ साहबा एक खातून है, इतना बड़ा सूबा कैसे चला सकती हैं, कैसे चलाएंगी, इतने बड़े चैलेंजेस हैं। लेकिन मरीम नवाज शरीफ ने अपने मुखालफिन को झूठा साबित किया, गलत साबित किया। आज भी उन पर इल्ज़ामात लगते हैं, टिकटॉकर होने के इल्ज़ामात लगते हैं कि जी तशहीर बहुत ज़्यादा होती है, ये करती हैं, वो करती हैं। लेकिन जो उनके काम है अगर आप देखें तो उसके मुकाबले में तो तशहीर बहुत कम हो रही है। जितने प्रोजेक्ट पंजाब ने दिए शायद ही किसी और सूबे ने दिए। अब आ गया सैलाब। सैलाब की सूरत हाल में मरीम नवाज शरीफ साहिबा ने साबित किया कि वो पंजाब की बेटी हैं और पंजाब के अवाम के साथ खड़ी हैं। उनके जो ज़िम्मेदारी दी गई उन्होंने उसका पूरी तरह तनदही के साथ वो ज़िम्मेदारी सरअंजाम दी है। हम उनको देख रहे हैं, सैलाब आया है, सैलाब वाले दिन से वो मुतहर्रक है। वो वज़ीर आला सेक्रेटेरिएट में नहीं बैठ रही, वो जाती उमरा में नहीं बैठ रही, वो 7 क्लब रोड पे नहीं बैठ रही, वो अवाम के दरमियान जा रही हैं, अवाम के दरमियान जाकर उनकी दाद रसी कर रही हैं, बच्चों को गोद में उठा रही हैं, उन्हें एहसास दिला रही हैं ख़वातीन को कि उनकी बेटी, उनकी माँ उनके साथ है। आज वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज शरीफ साहबा का जो ये किरदार है वो आने वाले दिनों में बड़ा अहम साबित होगा। एक नया लीडर पाकिस्तान को मिला है। नवाज शरीफ साहब और शहबाज शरीफ के बाद
मरीम नवाज शरीफ साहिबा ने जिस तरह इस क्राइसिस में अपना किरदार अदा किया है, अपना रोल प्ले किया है, जिस तरह उन्होंने मैनेजमेंट की है, जिस तरह वो रिलीफ वर्क कर रही हैं, जिस तरह वो अपने बच्चों का ख्याल रख रही हैं, जिस तरह वो अपने बुज़ुर्गों का ख्याल रख रही हैं, वो एक बहुत ही काबिल तकलीद मिसाल है। चंद हफ्ते कबल इसी तरह की एक सूरत हाल हमें KP के भी नज़र आई थी, लेकिन आपको अली अमीन गंडापुर साहब कहीं नज़र नहीं आए। वो बयानात तो दे रहे थे लेकिन अपने अवाम में नहीं थे। लेकिन मरीम नवाज शरीफ साहिबा अपने अवाम में हैं, अपने अवाम के साथ खड़ी हैं। रोज़ाना वो 4-4, 5-5 जगहों पे जाके रिलीफ वर्क का खुद जायज़ा ले रही हैं। एक तरफ मीटिंग्स लेती हैं, तमाम ब्यूरोक्रेसी इस वक्त मुतहर्रिक है, तमाम सूबा मुतहर्रिक है, तमाम वज़रा जो हैं वो हमें मुख्तलिफ डिवीजन्स में मुख्तलिफ शहरों में नज़र आ रहे हैं। पंजाब में मुस्लिम लीग नून के हवाले से जो कहा जाता था कि शायद मुस्लिम लीग नून की मकबूलियत कम हुई है, मुस्लिम लीग नून की मकबूलियत इस क्राइसिस में मज़ीद बढ़ी है। जिस तरह मुस्लिम लीग नून की वज़ीर आला मरीम नवाज शरीफ साहिबा ने अपना किरदार अदा किया, अवाम के साथ खड़ी हुई, ये आने वाले दिनों में एक बहुत बड़ी सियासी आप कह सकते हैं कि पेशरफ्त होगी। मरीम नवाज शरीफ ने अपने आप को साबित किया है। मरीम नवाज शरीफ साहब ने अपने किरदार से, अपने इस अमल से अवाम के साथ खड़े होकर के वो इस मनसब की हकदार थी। आज नवाज शरीफ साहब भी बड़े खुश होंगे कि उनकी जो तरबियत थी वो आज रंग ले आई है, और जो तरबियत उन्होंने अवाम की खिदमत करने की दी थी, मुलाकातें हुई थी तो नवाज शरीफ साहब यही कहते थे कि मैंने मरीम साहिबा को यही कहा हुआ है कि अपने अवाम का ख्याल रखो, अपने अवाम में निकलो, अपने अवाम के लिए कुछ करो। और आज नवाज शरीफ साहब भी खुश होंगे कि उस हदायत को मरीम नवाज शरीफ साहिबा पूरी तरह फॉलो कर रही हैं, पूरी एक कैंपेन चला रही हैं, अवाम में जा रही हैं। तो मेरा ख्याल है कि पंजाब को एक नया लीडर मिला है, एक ऐसा लीडर मिला है जो अवाम की खिदमत करना चाहता है, कर रहा है। और आने वाले दिनों में मरीम नवाज शरीफ साहिबा अपने रिलीफ वर्क में लोगों के साथ मिलने जुलने से और उनकी तकालीफ को फ़र्स्ट हैंड देखने के बाद जो मेरी इतलात हैं, पंजाब के अवाम को मज़ीद सहूलियात भी मिलेंगी और कब्ज़ा माफिया का भी ख़ात्मा होगा। हाउसिंग सोसाइटीज़ का जो जाल बुना दरियाए रावी के गिर्द इमरान खान साहब ने जब पोस्टर बॉय बने थे वो रूडा के, उनके पिछाए हुए इस जाल को ख़त्म करने में भी, सुधारने में भी मरीम नवाज शरीफ साहिबा ही अपना किरदार अदा करेंगी।